चलो भैया। कौन है भैया? आगे मत जाना, आगे मत जाना। नहीं भैया सब पीछे ही रहना। यार आज हम ज्यादा है क्या संख्या? हाँ आज मामला गंभीर है, इसलिए पुष्कर राज खुद स्वयं पधारे। भैया भैया सामने भैया चढ़ जाओ। वालों को भी घर भेज ये मैं मना कर रही हूँ। वापस सीएफ पावर मैं सबको जानती हूँ। आप चले जाए, मैं बातों को फिर एडीएम सर से बात कर लूँगी। फिर आप हाँ हाँ सबको मिल दिलीप भैया कैमरा आ रहा है यार। पीछे हो जाओ, बल्ली नहीं टूटे। थोड़ा पीछे हो जाओ सब। अरे यार तरुण भैया थोड़ा सा पीछे हो यार। हाँ ठीक है भैया थोड़ा पीछे। हाँ हाँ बिल्कुल आना पड़ेगा अंदर। नहीं चलेगा। हाँ आगे क्या हाल भाई? वीडियो बनाओ। स्वागत है। आगे हम खुद ही नहीं आएंगे। थोड़ा सा सामने साइड सबको मिल ले। दिलीप भैया कैमरा आ रहा है यार। और पीछे हो जाओ, बल्ली नहीं टूटे। थोड़ा पीछे हो जाओ सब। अरे यार तरुण भैया थोड़ा सा पीछे। सर चादर के हाथ लगा लो। सर चादर के हाथ सर चादर के हाथ लगा लो। चलो अरे तुम तो आ जाओ रियासत के वजीर आला मोहतरम सचिन पायलट साहब, रियासत के नायब वजीर आला मोहतरम अविनाश पांडे साहब, जो ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के जनरल सेक्रेटरी और रियासत की इंचार्ज हैं, मोहतरमा सोनिया गांधी जी की चादर लेकर ख्वाजा के दरबार में हाजिर हुए हैं। मोहतरमा सोनिया गांधी की तरफ से जो पैगाम है
वो यहाँ देखा कि यहाँ किधर अगर यहाँ चाय पीने बैठा तो भीड़ मेरा पीछे नहीं छोड़ोगे, इसलिए उधर किसी के बैठता हूँ। हाँ, सरकार की तरफ से लेके जा रहे हैं। अभी चलती है, जाओ, चलो चलो, कैंसिल कैंसिल, चाय मना। मुख्य पायलट है ये, है ना? है भैया, ये जो बाहर खड़ा है लास्ट में जाएगा अंदर, पूरी गति पकड़ लेगा ना, उसके बाद जाएगा भैया। आगे जाएगा अंदर बैठा हो जाएगा। तीरथ और पहुँच गया है ना, दो को लिया था यार, चीज़ें दिखाओ तो बढ़िया। गाड़ी अंदर दरगाह थाने ने लगभग लास्ट के 3 दिनों में लगभग 100 से ज़्यादा जेब त्रासों को यहाँ पे न्यायालय में पेश किया था, जिसके परिवारजन वालों को परिवारजन थे, जिसके जो इनोसेंट थे या जिसकी कॉम्प्रोमाइज स्टेट में जिसको पकड़ा था कि हाँ ये संदिग्ध हो सकते हैं, तो कुछ को जिसके परिवार लेने हैं उनको छोड़ दिया गया, बाकी सबको जेसी कर दिया गया। और भी आज अभी तो आज 11 लोगों को जेसी किया है और कल चटी है, तो कल चटी के देखते हुए सारा अब देखो कितना क्या होता है। मम्मी 3 दिन के देखते हुए कितने लोग अभी तक आ चुके हैं 3 दिन में? 3 दिन में लगभग 100 के अराउंड आए हैं, जैसे कुछ तो इनोसेंट भी होते हैं, उनको उनके परिवारजनों को पता ही नहीं चलता, उनको पुलिस ऐसे जब लोग बोलते हैं कि भाई जायरीन बोलते हैं कि भाई ये जेब तराश कर रहा था, तो बाद में परिवार वालों को पता चलता है तो वो आते हैं, इनोसेंट है, फिर उनको छोड़ना भी पड़ता है। आपका नाम होता था? मैं प्रियदर्शनी, रीडर एडीएम सिटी। संविधान आरक्षण बचाओ संयुक्त संघर्ष समिति के तहत आज एडीएम सिटी साहब को और एसपी साहब को यहाँ ज्ञापन दिया गया है। संयुक्त संघर्ष समिति के तत्वावधान में 2 मार्च से 8 मार्च तक बस स्टैंड के सामने अंबेडकर सर्किल पर शाम को रोजाना 6 बजे से 7 बजे के बीच में धरना दिया जाएगा। हाल ही में माननीय न्यायालय द्वारा संविधान के जो अंदर व्यवस्था दी गई है आरक्षण की, उसके अंदर नई व्यवस्था लागू की गई है जो कि अनुसूचित जाति, जनजाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के हितों को प्रभावित करने वाली है और उसके कारण हमारे हित प्रभावित हो रहे हैं और अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के अंदर इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा रोष है और धरना देकर हम ये मांग करना चाहते हैं कि सरकार तुरंत प्रभाव से संसद के अंदर अध्यादेश लेकर आए और
माननीय न्यायालय द्वारा की गई नई व्यवस्था को बदलें और पुरानी व्यवस्था को पुनः बहाल करें। आप किससे मिले आप? एडीएम सिटी साहब के ऑफिस में हम ये देखा है इसकी सूचना, और एसपी साहब के ऑफिस में इसकी सूचना देखा है। आपका नाम? गजानन सरावता, संयुक्त संघर्ष समिति अजमेर। अब यहाँ किस तरह के ठगी का शिकार हुए, किस तरह बताएं? जैसे ही देखो सुबह सुबह का ये था, तो हमारे घर पे कार्यक्रम चल रहा था, तो मैंने देखा सुबह सुबह जैसे ही ये मैसेज कुछ आया था, मेरा बैंक में पैसे थे, तो ये घर पे ब्राह्मण को जिमाने का काम था, तो मैं मोबाइल यहीं पड़ा था, और जैसे मैंने 3 बजे करीबन देखा ना, तो पूरे मेरे पैसे सारे गायब हो गए। 1 लाख रुपए पूरे निकाल लिए। क्या लिंक आया क्या? कोई लिंकिंग आया था पता नहीं, और उसने ही ब्लॉक करके अपना भी खुद ही करके खुद ही सबको मोबाइल पूरा हैंग करके सारे पैसे उसने निकाल लिए। कितना अमाउंट था, कितना निकाल? 1 लाख रुपए 9,000 रुपये थे। 1,09,000 रुपये थे पूरे, इसमें 1 लाख रुपए उसने पूरे निकाल लिए अपने। किन टुकड़ों में निकाले? इसने थ्रू पहले 1 रुपये ट्रांजेक्शन करा, फिर 25,000 करे, फिर वापस निकाले, फिर 50 डाले, फिर 50 वापस निकाले उसने, फिर 25 वापस डाले, फिर 25 वापस निकाले। ऐसे करके उसने चेक करके पूरे 1 लाख रुपए निकाल लिए। 1 बजे करीबन से 3 बजे तक उसने पूरे निकाल लिए। और मैं जैसे ही 3 बजे मैं मोबाइल उठा के देखा और सीधा बैंक गया, तो 3 बजे मेरा बंद करवा दिया मैंने। अकाउंट बंद करा दिया हैं? अकाउंट बंद करा दिया? हाँ, अकाउंट बंद करा दिया सर। SBI, कहाँ पे? ये डिग्गी बाजार है ना, आयपुतरी के सामने। इसी तरह का मैसेज वगैरह आया था आपके मोबाइल पे? मैसेज कोई भी नहीं आया, कोई बैंक से मैसेज नहीं आया मेरे पास, कुछ भी नहीं आया बैंक से। कहाँ रहते हैं आप? मैं यहीं डिग्गी बाजार गुजरपाड़ा में रहता हूँ। ये मोती गडला है ना, दरगाह बाजार, वहाँ पे थाने में रिपोर्ट कराई है। क्या करते हो भैया? अपनी दुकान है कपड़े की। नाम बताओ। मनीष कुमार।